प्रणाम श्रोताओं। हमारे धार्मिक ग्रंथों के अनुसार पति की लंबी उम्र के लिए कई व्रत रखे जाते हैं। उन्हीं में से एक व्रत हरियाली तीज का भी है। यह व्रत भाद्रपद मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया को किया जाता है। महिलाएं अपने पति की लंबी उम्र की कामना से व्रत रखती हैं और कुंवारी कन्याएं मनवांछित वर पाने के लिए व्रत रखती हैं। इस दिन मिट्टी और बालू रेत से शिव पार्वती की प्रतिमा बनाकर पूजन अर्चना की जाती है और अखंड सौभाग्य की कामना करके कथा सुनी जाती है। इस दिन निर्जल और निराहार व्रत किया जाता है। इस प्रकार इस व्रत को कजली तीज, हरतालिका तीज के नाम से भी जाना जाता है। कथा कुछ इस प्रकार से है। एक समय की बात है, माता आदिशक्ति ने पर्वतराज हिमालय के यहाँ पुत्री के रूप में जन्म लिया था। उनका नाम पार्वती रखा गया। उन्होंने बालकाल से ही अपने मन में शिव जी को पति के रूप में वर्णन कर लिया था। जब वे बड़ी हुईं तो राजा हिमालय को उनके विवाह की चिंता सताने लगी। तब वहाँ नारद मुनि जी आकर पार्वती जी के लिए श्री हरि विष्णु के साथ विवाह का प्रस्ताव रखा। राजा हिमालय यह सुनकर बड़े प्रसन्न हुए। उन्होंने विवाह के लिए स्वीकृति दे दी। तब यह बात पार्वती जी को पता चला तो वह बहुत व्याकुल हो उठीं और अपनी सखी से कहने लगी कि हम तो शिव जी को ही अपना पति मान चुकी हैं और वह किसी और से विवाह नहीं कर सकती। तब उनकी सखी ने कहा कि आप मेरे साथ घनघोर जंगल में चलो, जहाँ पिताजी भी नहीं खोज पाएंगे। तब वे दोनों महल से निकलकर घनघोर जंगल में चली गईं। उधर राजा हिमालय पार्वती जी को महल में न पाकर चिंतित हो गए और उन्हें खोजने लगे। इधर पार्वती जी नदी किनारे पहुंचकर अन्न जल त्याग कर कठोर तप करने लगीं। वे सिर्फ पत्ते खाकर ही तपस्या करती रहीं और कठोर तप के बाद शिव जी ने उन्हें दर्शन दिए और पार्वती जी को अपनी पत्नी के रूप में स्वीकार कर लिया और आलोप हो गए। जब राजा हिमालय जी ने पार्वती जी को इस तरह देखा तो वे बहुत व्याकुल हो उठे और पूछने लगे कि वह इतना कठोर तप क्यों कर रही हैं। तब पार्वती जी ने कहा कि वह शिव जी को अपना पति मान चुकी हैं और किसी और से विवाह नहीं कर सकती। तब राजा हिमालय ने पार्वती जी का विवाह शिव जी से करने का वचन दिया और कहा कि पार्वती जी जैसा चाहती हैं वैसा ही होगा। शिव जी ने जैसे पार्वती मैया की इच्छा पूरी की, वैसे ही हम सभी की इच्छाएं पूरी करें। बोलो भोले बाबा की जय, पार्वती मैया की जय।